Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, class. Today we will learn about the impact of climate changes on pest efficiency. Here is the introduction of this topic. Climate change and invasive species threaten global food security and native biodiversity. Individually, they can degrade resources and ecosystem services and increase management cost. Climate change or invasive species to have a global food security or native biodiversity ko threat deti hai. Climate change also constrains the ability to manage invasive mammalian species by directly disrupting optimal strategies for control. Mammalian species like rabbit, European rabbit, and it's a scientific name of Urectolagus canculus. Invasive species are often most susceptible to anthropogenic control methods when natural food is limiting. Climate change hai invasive mammalian species ko ke rokne ke liye ek optimal स्ट्रेटजीज को अप्लाई करना लाजमी होता है ताकि हम जो यूरोपियन रैबिट है या ममेलियन स्पीशीज़ जो है इन्वेसिव ममेलियन स्पीशीज़ उसको हम वहाँ से रिमूव कर सकें और क्लाइमेट चेंज किस तरह उसकी स्पीशीज़ को रोकने में हेल्प आउट करता है. इन दिस टॉपिक वी डेमोन्स्ट्रेट ऑन द क्वान्टिटेटिव वैल्यूज ऑफ द ममेलियन वर्टिब्रेट पेस्ट हाउ आर ट्रेंड टूवर्ड्स वार्मर winters over the past 60 years has significantly reduced the windows of time for effective control of invasive mammalian pest. The phenomena described is likely generalized to the control of other vertebrate pests, particularly in temperate system where they are seasonally food limited. फिनोमिना जो है वो जनरलाइज करता है कि किस तरह दूसरे वर्टिब्रेट पेस्ट को खास तौर पर टेम्परेट सिस्टम के अंदर उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं जहाँ पर सीजन के लिहाज से फूड जो होगा वो लिमिटेड होगा. क्लाइमेट चेंज मेथस एग्जासिपेट द अनवांटेड इम्पैक्ट्स ऑफ इन्वेसिव स्पीशीज बाय रिड्यूसिंग आवर एबिलिटी टू मैनेज दैम इफेक्टिवली. Here is some impacts that are usually mitigated. ये वो impacts हैं जो के कमी लाते हैं. इनकी तादाद में climate changes can exacerbate the impact of some invasive species via changes in their range, abundance and per capita effect. Invasive species जो है climate changes जो है वो किस तरह इम्पैक्ट डालता है इन्वेसिव स्पीशीज़ के ऊपर उनकी रेंज चेंज करके उनके अबंडेंस एंड पर कैपिटा इफेक्ट के मदद से. दीज इम्पैक्ट्स आर यूजली मेडिकेटेड थ्रू मैकेनिकल मेथड, केमिकल एंड बायोलॉजिकल कंट्रोल मेथड. क्लाइमेट चेंज मे आल्सो एक्सेलरेट द अनवांटेड इम्पैक्ट्स ऑफ इन्वेसिव पेस्ट स्पीशीज by negatively impacting population of natural vertebrate pest control providers like insectivorous and rodentivorous birds. Climate change jo hai wo accelerate karta hai unwanted pest species ko upar impact dalega kaise negatively impacting dalega uski population ke upar natural vertebrate pest control ki madad se. नेचुरल वर्टिब्रेट पेस्ट कंट्रोल प्रोवाइडर कौन कौन से हैं? इंसेक्टिवोरस है, रूडेंटिवोरस बर्ड्स हैं. और अल्टरिंग द इफेक्टिवनेस ऑफ ऑप्टिमल मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज फॉर कंट्रोलिंग इन्वेसिव स्पीशीज. फर्स्टली अपने क्या करना, इंसेक्टिवोरस वर्टिब्रेट पेस्ट कंट्रोल प्रोवाइडर्स को अप्लाई कर सकते हैं, रूडेंटिवोरस बर्ड्स को. और थर्ड जो है वो मैनेजमेंट स्ट्रेटजी जो है वो कंट्रोलिंग इन्वेसिव स्पीशीज के लिए जो है वो थर्ड वन जो है आप उनके इफेक्टिवनेस जो है उनको अल्टर कर सकते हैं. उनकी मैनेजमेंट जो अगर आप किसी को अप्लाई करते हैं तो अगर वो बेनिफिशियल नहीं है तो उसको आप बदल दें. यूरोपियन रैबिट
Rictolagus canculus are one of the most widely distributed invasive mammalian species, and in many invaded areas, rabbits rapidly reach high density and have had catastrophic effect on agriculture and native ecosystem. इन्वेटेड एरियाज़ के अंदर रैपिड जो है इनकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है. जब उनकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी तो तबाहकुन इफेक्ट डालेगी एग्रीकल्चर और नेटिव इकोसिस्टम के ऊपर. मतलब एग्रीकल्चर नेटिव इकोसिस्टम को वो तबाह कर देगी. इन ऑस्ट्रेलिया अलोन दे कॉज इकोनॉमिक लॉसेज ऑफ अबाउट $200 million annually by reducing pasture biomass and stocking rates of farm animals. Overgrazing by hyperabundant rabbit has similarly impacted many species of native plants and animals, even in areas where there is no compounding influences of grazing by livestock. ओवर ग्रेजिंग जो होगी हाइपरबंडेंट रैबिट्स की वो इम्पैक्ट डालेगी कई स्पीशीज़ जो होंगी वो नेटिव प्लांट्स की और एनिमल्स की. इवन वहाँ पर उन एरियाज़ के अंदर जहाँ पर कंपाउंडिंग जो है इन कंपाउंडिंग इन्फ्लुएंसेस जो है ग्रेजिंग का लाइफ स्टॉक का नहीं होता. रैबिट्स हैव आल्सो बीन इम्प्लिकेटेड इन द एक्सटेंशन ऑफ सेवरल स्पीशीज ऑफ रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स. रैबिट्स जो हैं वो इम्प्लिक्ट करते हैं बहुत सारी स्पीशीज होती हैं रेप्टाइल्स की या बर्ड्स की. बिकॉज सक्सेसफुल इन्वेटर्स लाइक रैबिट्स आर हाईली अडेप्टेबल टू न्यू इन्वायरमेंटल कंडीशंस एंड ऑफन अकर ओवर लार्ज एंड रिमोट जियोग्राफिकल एरियाज देयर मैनेजमेंट इज डिफिकल्ट. इनएसेसिबल एरियाज रैबिट्स आर कंट्रोल्ड बाय रैपिंग देयर वेरेंट बाय bulldozers and shooting and ground lying. Inaccessible areas, rabbits are controlled by wrapping their warners with bulldozer, shooting or ground lying poison bears. Accessible areas के अंदर rabbits जो है उसको हम control कर सकते हैं bulldozer की मदद से, shooting की मदद से और ground squirrel ground lying जो poison है उसकी मदद से. Last lecture के अंदर आपने shooting के बारे में पढ़ा था किस तरह हम वर्टिकल पेस्ट को शूट कर सकते हैं, उनको वहाँ से रिमूव कर ग्राउंड से. लाइक ग्राउंड स्क्वायरल था उसको शूटिंग आपको लास्ट लेक्चर के अंदर उसकी वीडियो में दिखाया गया था उसकी ग्राउंड स्क्वायरल की किस को किस तरह शूट किया जा सकता है. और प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया गया किस तरह जो बेड्स हैं वो बेड्स अप्लाई करेंगे और बहुत सारी वर्टिकल पेस्ट के जो बर्ज होती हैं उनके आगे, तो वहाँ से उनकी जैसे वो उनको ईट करती हैं तो उनका जो असर है उसके ऊपर होगा वर्टिब्रेट पेस्ट के ऊपर, तो वह सिर्फ खाने के बाद उनके डेथ के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाएंगे. इसी तरह हम उनकी तादाद को वहाँ से रिमूव कर सकते हैं. यहाँ पर जो है वो क्लाइमेट असर कर रहा है, मतलब किस टाइम के अंदर किस मौसम के अंदर क्लाइमेट असर करेगा उनकी बेटिंग. जब हम बेट यूज़ करेंगे क्या बेट उसके लिए फ़ायदेमंद है इस मौसम के अंदर इस सीज़न के अंदर, या यस फ़ायदेमंद है या फिर नहीं है. मतलब अगर जून जुलाई में अगर वो बेनिफिशियल है तो हम तब अप्लाई कर सकते हैं उसको. द टाइमिंग ऑफ बेटिंग आइदर फ्रॉम ग्राउंड और एयर इज़ ऑफन इफेक्टेड बाय क्लाइमेट. जो टाइमिंग जो है वो बेटेड की वो इफेक्ट कर सकती है, इफेक्ट करेगा उसे क्लाइमेट. एंड पॉइजनिंग आउटसाइड ऑफ ऑप्टिमल क्लाइमेट कंडीशंस कैन सिग्निफिकेंटली अफेक्ट कंट्रोल एफिकेसी. अगर वो फ़ायदा देती है तो वो नुकसान भी दे रही होती है. यहाँ पर जो है वो जो आज के लेक्चर में पढ़ेंगे वो फ़ायदे दे रहे हैं कि मतलब क्लाइमेट जो है वो किस तरह उसकी जदाद को रिमूव करने में हेल्प आउट कर रहे हैं. The optimal time to poison rabbits is outside their main breeding season, which occurs from spring through early summer in New Zealand. यहाँ पर जो दिखाया गया है वो न्यूजीलैंड का डेटा दिखाया गया है. मतलब न्यूजीलैंड के अंदर किस किस तरह जो है वो क्लाइमेट जो है वो अफेक्ट करेगा. The optimal time to poison rabbits is outside their main breeding season, which occur from spring through early summer in New Zealand. New Zealand के अंदर
जो ऑप्टिमल टाइम जो होगा पॉइजन रैबिट्स का वो होगा आउटसाइड देयर मेन ब्रीडिंग सीजन में. इन टेम्परेट रीजन नेचुरल फूड अवेलेबिलिटी इज लिमिटेड. इन विंटर टेम्परेट रीजन के अंदर नेचुरल फूड की अवेलेबिलिटी जो होगी वो लिमिटेड होती है विंटर सीजन में. बाय लो टेम्परेचर दैट स्टॉप प्लांट ग्रोथ, उनके टेम्परेचर को कम करके अप्रॉक्सीमेटली 5 डिग्री सेल्सियस, ग्रेटर दैन 5 डिग्री सेल्सियस, दैट स्टॉप प्लांट ग्रोथ, जो कि प्लांट की ग्रोथ को स्टॉप कर देगा. इन रीजन्स विद माइल्ड विंटर्स एंड लो समर रेनफॉल, ऐसी रीजन्स जिनमें माइल्ड विंटर हो और लो समर रेनफॉल हो, फूड अवेलेबिलिटी इज लिमिटेड, वहाँ पर फूड की अवेलेबिलिटी जो होगी वो कम से कम होगी. बाय ड्राफ्ट इन लेट समर लिमिटेड नेचुरल फूड अवेलेबिलिटी रिजल्ट इन हायर कंजम्पशन रेट्स ऑफ आर्टिफिशियल बेड्स. जो लिमिटेड फूड नेचुरल फूड की अवेलेबिलिटी है अगर वो लिमिटेड होगी, नेचुरल फूड जो है अगर उनकी अवेलेबिलिटी लिमिटेड होगी तो जो आर्टिफिशियली जो बेड्स आपने बनाए हुए हैं उनके कंजम्पशन जो रेट होगा वो हायर हो जाएगा. मतलब उनको जो कंज्यूम करेंगे ये वर्टिब्रेट पेस्ट उनकी कंजम्पशन वो हायर हो जाएगी. एंड सब्सिक्वेंटली हायर किल रेट देन वैन फूड इज़ नॉट लिमिटेड. और यहाँ पर जब फूड जो है वो लिमिटिंग है, ठीक है, तो जो किल रेट है वो हायर हो जाएगा एज़ कम्पेयर टू उसमें जब आपकी फूड लिमिटिंग, जो फूड जो है वो नॉन लिमिटिंग होगा. अगर फूड लिमिट आपको बहुत ज़्यादा मिला हुआ है तो मतलब रैबिट्स के लिए फूड बहुत ज़्यादा मिला हुआ है तो उसको वहाँ पे बेटिंग को वो कुछ सिलेक्शन नहीं करेगा, इसलिए वहाँ पे डेथ रेट या किल रेट जो है वो कम से कम हो जाएगा. जब नॉन लिमिटिंग फूड जो है वो लिमिटेड होगी तो वहाँ पर बेड्स के एड करने के चांसेस बढ़ जाते हैं. कंट्रोल कंडक्टेड अंडर दीज कंडीशंस, द कंट्रोल कनेक्ट अंडर आउटसाइड दीज कंडीशंस ऑफन रिजल्ट इन पुअर किल रेट्स एंड कंटिन्यू नेगेटिव इम्पैक्ट टू द एनवायरमेंट्स बिकॉज ऑफ अ रैपिड न्यूमेरिकल रिबाउंड ऑफ द टारगेट पेस्ट. फर्स्टली कंट्रोल कंडक्ट अंडर दीज कंडीशन इज सेट टू फॉलो बेस्ट प्रैक्टिस. इन कंडीशंस के अंदर जो हम कहते हैं बेस्ट प्रैक्टिस जो है वो क्या करेंगे, अगर ये जो स्ट्रेटजीज अप्लाई करें, मतलब फूड जो है वो लिमिटेड है, बेड का यूज़ इस्तेमाल करें हैं तो उसके से डेथ चांसेस जो है वो बढ़ रहे हैं. अगर हम यही कंट्रोल जो है वो कंडक्ट करते हैं इन कंडीशन से आउटसाइड होकर तो रिज़ल्ट आपको क्या मिलेंगे, पुअर आपको किल मिलेगी, पुअर किल रेट्स मिलेंगे. मतलब आपने जो कंडक्ट करें कंडीशन अप्लाई करे हैं उनको से हट के, मतलब अपने आपका फूड लिमिटेड जो है वो बहुत ज़्यादा है, बेटिंग का इस्तेमाल कम है, तो जिसकी वजह से जो डेथ रेट जो है वो कम से कम हो जाएगा. एंड कंटिन्यू नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन इन्वायरमेंट और इन्वायरमेंट के ऊपर वो नेगेटिव इम्पैक्ट डालेगा बिकॉज ऑफ अ रैपिड न्यूमेरिकल रिबाउंड ऑफ द टारगेट पेस्ट एंड द जिसकी वजह क्या होगी, आपने जिस पेस्ट को टारगेट किया होगा वो उसकी वजह से जो इन्वायरमेंट है वो ख़राब हो सकता है क्योंकि आपने वो बेटिंग सिस्टम अप्लाई किया हुआ है, बेटिंग सिस्टम अप्लाई किया है लेकिन वो उस बेड्स को वर्टिब्रेट पेस्ट ने ईट नहीं किया क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी जो अवेलेबिलिटी फूड्स थी, नेचुरल फूड अवेलेबिलिटी वो बहुत ज़्यादा थी, इसलिए उसने बेड को सिलेक्शन नहीं की. अगर उसकी कमी होगी, नेचुरल फूड की कमी होगी तो वो बेड को सिलेक्ट कर लेगा. इस तरह इन्वायरमेंट के ऊपर भी सर्च होगा, नेगेटिव इम्पैक्ट कम पड़ेगा. फ्यूचर कंट्रोल बिकम्स मोर डिफिकल्ट इफ एनिमल प्रीवियसली एक्सपोज टू टॉक्सन बिकम बेड शाय एंड रिलक्टेंट टू फीड ऑन पॉइजन बेड्स. फ्यूचर जो कंट्रोल होगा वो डिफ़िकल्ट हो सकता है क्योंकि अगर एनिमल्स ने उसको एक्सपोज किया हुआ है, जो प्रीवियस अपने उसको बेड दिया हुआ था, बेड शाय जो था मतलब उसको एक्सपोज किया हुआ है, वो उसको अगर खा लेगा, उसे आदि हो जाएगा तो फिर उसके ऊपर असर भी कम हो जाएगा. एंड रिलक्टेंट टू फीड ऑन पॉइजन बेड्स फॉर बेड शाइनेस इन रूडेंट्स. इन न्यूजीलैंड द कंट्रोल ऑफ रैबिट्स इन न्यूजीलैंड हैज रिड्यूस द विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी टू इफेक्टिवली कंट्रोल दैम इन टेम्परेट एरियाज.
We predicted that number one is milder winters in recent years would result in the meadow windows of control starting later and ending earlier in the year. स्टार्ट पे और बिल्कुल एंड पे बहुत अच्छा रहेगा इसको रोकने के लिए. सेकेंडली दोज विंडोज वुड बी इंक्रीजिंगली पंक्चुएटेड बाई टेम्परेचर अबव द थ्रेशोल्ड फॉर पास्चर ग्रास ग्रोथ क्रिएटिंग सब ऑप्टिमल कंडीशंस फॉर पॉइजनिंग बिकॉज ऑफ द हायर अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल फूड्स. जब भी कोई फार्मर्स अपनी क्रॉप्स को लगाते हैं तो वहाँ पे एक लिमिट रखी जाती है, थ्रेशोल्ड, मतलब हमारी क्रॉप्स को अगर हम कोई ख़तरा है किसी वटर पेस्ट के में अटैक किया है तो वो चेक करते हैं कि कितना परसेंट उसको अटैक किया गया है. अगर वो ज़्यादा हो, एक थ्रेशोल्ड लिमिट से अगर वो नीचे हो तो वो पेस्टिसाइड वगैरह यूज़ कर लेते हैं उसको रिमूव करने के लिए. अगर वो थ्रेशोल्ड वैल्यू से ऊपर चला जाता है, वैल्यू ऊपर चले जाएगी तो उसका मतलब है उनकी यील्ड को नुकसान हो रहा है, उसकी मतलब क्रॉप जो कॉस्ट से ज़्यादा उन्हें नुकसान हो गया, मतलब जितनी उसने कॉस्ट लगाई थी यील्ड का उसको जितना फ़ायदा होना था उससे ज़्यादा उसे नुकसान हो चुका है, उसकी थ्रेशोल्ड वैल्यू से ज़्यादा चीज़ ऊपर जा चुकी है. हियर इज़ द सम सीजनल वेरिएशन इन द एवरेज वेट ऑफ कैरेट बेट eaten by European rabbit. यहाँ पर seasonal variations दिखाई गई हैं. Average weight जो होगा वो carrot bait का जो कि European rabbit जो उसे eat करेगा at two locations in New South Wales and Australia. The climate यहाँ पर आपको जो दो lines दिखाई गई हैं Western Riverina and South Tables land के अंदर दिखाई गई हैं. एक black है, एक आपको light सिल्वर कलर में, मतलब वाइट लाइट वाइट कलर में आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है. वैक्सिस पे इसका वेट दिखाया गया कैरेट का और आपको यहाँ पर एक्स एक्सिस पे मंथ्स दिखाए गए हैं. द क्लाइमेट एट वेस्टर्न रिवेरिना वाज टाइपिफाइड बाय माइल्ड विंटर्स कोइंसाइडिंग विद पीक प्लांट ग्रोथ and dry summers resulting in limited plant growth. Rabbits at this site ate most carrot in summers when natural food was limiting. Rabbits जो है इस साइट के ऊपर carrot को बहुत समर के अंदर बहुत ज़्यादा eat करेगा, मतलब दिसंबर से मार्च तक वो इस दौरान वो carrot को बहुत ज़्यादा खाएगा जो carrot bait आप बना रहे हैं. वैन जब नेचुरल फूड जो होगी वो बहुत ज़्यादा कम थी तब उसे खाएगा. विंटर्स इन साउथ टेबल्स लैंड वर कोल्ड विद स्वियर फॉरेस्ट रिजल्टिंग इन लिमिटेड प्लांट ग्रोथ. इसके नीचे में क्या होगा, प्लांट की ग्रोथ वो बहुत कम हो जाएगी जब सर्दी बहुत ज़्यादा होगी. समर्स वर वार्म, गर्मी में जो गर्मी होती है विद एडिक्वेट रेनफॉल फॉर पीक प्लांट ग्रोथ. गर्मी होने की वजह से प्लांट की जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा होगी. Rabbits at southern table land are most carrot in winters. जून से जुलाई तक का ये सीज़न है. When natural food was limiting, a smaller peak occurred in summer, January, following plant sensations. यहाँ पर जो south के अंदर जो है carrot को विंटर में खाएगा जून से जुलाई में जब फूड की नेचुरल फूड जो होगी वो लिमिटेड होगी. उसमें रैबिट जो था फर्स्ट में वेस्टर्न में ऊपर वाली ब्लैक में ब्लैक ये जो आपको नज़र आ रही है ग्राफ में ये जो लाइन नज़र आ रही है इसमें रैबिट जो इसको कैरेट को समर में ईट करेगा, मतलब दिसंबर से मार्च तक उसको वो ईट करेगा जब नेचुरल फूड जो होगी वो लिमिटेड होगी. और इसी तरह इस वाले में आपको दिखाया गया जून से जुलाई तक आपको जो है ये इसकी चांसेस जो हैं फूड के नेचुरल फूड जब कम होगी तो वो इसको बेट के खाने के चांसेस के बढ़ जाते हैं. रैबिट्स एट हाई डेंसिटी आर देयरफॉर हाईली ससेप्टिबल टू चेंज इन प्लांट ग्रोथ. मीन एयर टेम्परेचर्स ऑफ 5°C रिजल्ट इन मिनिमल और नो प्लांट ग्रोथ. रैबिट्स नंबर्स
were substantially reduced in New Zealand following the introduction of rabbit hemorrhage disease. Here is some graph of daily mean air temperature during the months when control of European rabbits. Historically started in June and ended in August, have increased significantly in Cromwell, Central Otago, New Zealand. दिल्ली में मेन एयर टेम्परेचर दिखाया गया है मंथ्स के अंदर जब हम कंट्रोल करते हैं यूरोपियन रैबिट्स को हिस्टोरिकली जब वो स्टार्ट होता है जून के अंदर और एंड होता है अगस्त के अंदर. द डॉटेड लाइंस रिप्रेजेंट फिटेड वैल्यूज फॉर जून एंड अगस्त विद 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल्स shown by shaded intervals from linear regression and in June y is equal to linear regression y is equal to minus 33.48 plus 0.02 x in August and linear regression y is equal to minus 31.45 plus 0.02 x. यहाँ पर जो है वो अगस्त आपको में दिखाया गया है और जून के अंदर दिखाया गया है कि जून में स्टार्ट होता है और अगस्त में जो है वो एंड होता है. दिस ग्राफ शोज द प्लांट ग्रोथ इन टेम्परेट सेंट्रल ओटिगो ऑफ न्यूजीलैंड वन डेली मीन एयर टेम्परेचर इज अबव 5 degrees Celsius एंड रिजल्टिंग इन सफिशेंट नेचुरल फूड अवेलेबिलिटी फॉर यूरोपियन रैबिट्स. प्लांट ग्रोथ जो है वो टेम्परेचर रीजन के न्यूजीलैंड के टेम्परेचर रीजन में दिखाई गई है जहाँ पर डेली मीन एयर टेम्परेचर जो है वो 5 degrees Celsius से ज़्यादा होगा जिसके नतीजे में अगर टेम्परेचर 5 degrees Celsius से ज़्यादा होगा तो फूड की जो अवेलेबिलिटी नेचुरल फूड की अवेलेबिलिटी के चांसेस जो हैं वो अवेलेबिलिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा होंगे मतलब फूड जो है वो काफ़ी ज़्यादा होगा यूरोपियन रैबिट्स के लिए एंड सब ऑप्टिमल कंडीशंस फॉर कंट्रोलिंग दैम यूजिंग टॉक्सिक पेड्स. There has been a trend 1949 to 2013 towards more days between May and August with daily mean air 5 degrees Celsius. The dotted black, here is a dotted black line. The dotted black line represents fitted values with 95% confidence interval. Shows by shaded interval from linear regression 432.48 plus 0.25x. Due to the development of disease resistance, population in many areas, rabbits have increased to pre-disease density and how and now require broad-scale aerial poisoning to suppress their numbers. इसकी तादाद को सप्रेस करने के लिए पॉइजनिंग को हम यूज़ करते हैं ब्रॉड स्केल के ऊपर एरियल पॉइजनिंग का यूज़ करते हैं काफ़ी ज़्यादा स्केल की स्केलिंग के ऊपर ताकि इसकी तादाद को हम कम कर सकें. एंड दिस फिगर शोज द विंडोज ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर इफेक्टिव कंट्रोल ऑफ यूरोपियन रैबिट्स रुक्टोलागस कंकुलस फॉलोइंग बेस्ट प्रैक्टिसेस method in temperate region has become increasingly narrow the central Otago New Zealand from 1949 to 2013. One average rabbit control has start later black line and finish earlier in grey line. Black line जो है grey line जो है वो winter में है और जो ग्रे लाइन जो है वो आपको बता रही है स्टार्ट कंट्रोल बता रही है और ब्लैक लाइन जो है वो कंट्रोल बता रही है स्टार्ट है और एंड ग्रे लाइन जो है वो बता रही है कि इसका ये एंड है एंड ऑफ कंट्रोल है ये स्टार्ट ऑफ कंट्रोल है और ये एंड ऑफ कंट्रोल है. इसमें आपको दिखाया गया कि ये पीक वैल्यूज जो हैं ये स्टार्ट दिखाया गया है और इसमें जो है आपको इसका एंड दिखाया गया किस तरह हम इसको रोक यहाँ पर इस लाइन में आकर रोक सकते हैं.
and this figure shows the number of days between optimal starts and end dates of rabbit control has declined by 22%, and from 1949 to 2013, the black line lines fitted values of 95% confidence interval showed by shaded in valve from line Rillian regression. Climate warming in temperate regions may result in a shift in optimal timing of aerial bathing from winter. जो क्लाइमेट जो है वो वार्म क्लाइमेट जो होता है टेम्परेट रीजन के अंदर वो शिफ्ट देता है, मतलब ऑप्टिमल टाइमिंग को एरियल बेटिंग को विंटर से जब रैबिट्स के लिए फूड जो होगी वो लिमिटेड होगी बिकॉज ऑफ कोल्ड टेम्परेचर टू पीरियड्स ऑफ ड्राफ्ट ड्यूरिंग लेट समर एंड इंक्रीज इन एनुअल मीन मैक्सिमम सरफेस एयर टेम्परेचर 1 to 2% डिग्री सेल्सियस प्रिडिक्टेड फॉर सेंट्रल ओटेगो इन द नेक्स्ट 50 to 100 years support this scenario. The rabbit control would be limited to years when natural food was sufficiently limited by cold temperature or drought or under suboptimal conditions for rabbit control. Rabbit को control करने के लिए पूरे साल में natural food को करने का chances ये है, जब natural food कम से कम होगी तब rabbit के chances भी कम करने के chances भी ज़्यादा होंगे. और रैबिट कंट्रोल जो है लिमिटेड होगा जब फूड सप्लाई जो होगी वो सफिशिएंट होगी. ठीक है, लिमिटेड हमारे लिए फूड कंट्रोल है जब फूड सप्लाई कम है सफिशिएंट है, लेकिन अगर फूड सप्लाई जो है वो लिमिटेड है तो इसको रोकने के चांसेस भी ज़्यादा हैं. Weather climate change could impact our ability to control invasive mammalian carnivores and by what mechanism remains speculative. However, climate change could cause further complexity in predatory system. जो climate change जो है वो complexity पैदा कर सकता है predatory system के लिए. For example, if rabbit control become less effective, अगर rabbit का control बहुत less effective है and rabbit number increased, तो rabbit की तादाद बढ़ जाए, जो जिस तरीके से आप rabbit को control कर रहे हैं वो इतना effective नहीं है, और इसी के नतीजे में जब effectiveness नहीं होगी तो rabbit की chances उसकी तादाद के chances number जो होंगे वो increase कर जाएंगे. Predators population may show a numerical response potentially resulting in subsequent negative impact on नेटिव प्रे पॉपुलेशन, जिसके नतीजे में जो न्यूमेरिकल रिस्पॉन्स है वो क्या करेगा, पोटेंशियली रिजल्ट देगा जो नेगेटिव इम्पैक्ट डालेगा नेटिव प्रे पॉपुलेशन के ऊपर. हियर इज सम नॉन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मैकानिज्म फॉर द कंट्रोल ऑफ रैबिट पेस्ट वट एवर पेस्ट. फर्स्ट इज इट कुड आल्टर द सीजनल अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल फूड्स and it consequently bait acceptance by the target pest. Seasonally जो availability है natural food की उसको हम alter करेंगे तो इसके chances होंगे कम हो जाएंगे vertebrate pest के, and consequently bait acceptance by the target pest. जिस season में जिस month में आप उसको apply कर रहे हैं उसका climate क्या पूरा असर क्या होगा, और अगर असर है तो bait उस time में उस मौसम में bait जो apply कर रहे हैं उसका target pest को accept करना भी अहम होता है. अगर वो accept करेगा तो वो उसके chances उसके तादाद के numbers जो होंगे वो कम हो जाएंगे, अगर उसको accept नहीं करेगा तो उसके number जो होंगे वो बढ़ जाएंगे. Secondly, the efficacy of some toxins of vertebrate pest controls that is alpha chloro lose and sodium fluoroacetate is temperature dependent and enhanced by cold conditions. ये जो एफिकेसी जो है सम टॉक्सन्स जो हैं वो वर्टिब्रेट पेस्ट के वो टेम्परेचर डिपेंडेंट हैं और इन्हेंस होंगे कोल्ड कंडीशंस के दौरान. Possums were introduced into New Zealand and have a significant negative impacts on native flora and fauna. Possums एक vertebrate pest है
जो कि इंट्रोड्यूस किया गया है न्यूजीलैंड के अंदर, और इसका सिग्निफिकेंट नेगेटिव इम्पैक्ट देखा गया फ्लोरा और फाना के ऊपर। एंड आर द मेन वाइल्ड लाइफ वैक्टर्स ट्रांसमिटिंग बुवेन ट्यूबर ट्यूबरक्लोसिस टू लाइफ स्टॉक। इसी तरह ये फ्लोरा फाना के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट डालेगा, और वाइल्ड लाइफ जो वैक्टर ट्रांसमिटिंग बुवेन ट्यूबरक्लोसिस जो है वो लाइफ स्टॉक के अंदर ये भी ट्रांसमिट करेगा। एंड हेयर इज सम रेफरेंसेस ऑफ द डाटा ऑफ दिस टॉपिक। एंड नाउ थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।